नमस्कार दोस्तों, मैं पवन आर्या। स्वागत है आपका हमारे चैनल मूविंग ओशंस वेव पर। दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं इंट्रोडक्शन टू इनकम टैक्स पार्ट 2। और दोस्तों जिस किसी ने भी हमारा इंट्रोडक्शन टू इनकम टैक्स पार्ट 1 नहीं देखा है, प्लीज डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक से आप वहां से यूट्यूब पर देख सकते हैं। आइए दोस्तों, चलिए हम वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन टू इनकम टैक्स पार्ट 2। हैं। आइए हम वीडियो को आगे बढ़ाते हुए बात करते हैं अपने नेक्स्ट असेसमेंट ईयर की। एक असेसमेंट ईयर क्या होता है, क्या इसका मतलब है, इसके बारे में हम बात करते हैं। असेसमेंट ईयर मीन्स द period of the 12 months commencing from 1st April to 31st March every year which the tax is calculated for the previous year। दोस्तों बात करते हैं असेसमेंट ईयर। असेसमेंट ईयर मतलब वो ईयर जिसके अंदर हम टैक्स कैलकुलेट करके गवर्नमेंट को जमा कराते हैं। लाइक हम इसको एग्जांपल के द्वारा समझते हैं। एग्जांपल कहता है कि असेसमेंट ईयर 2017-18 देन इट कमेंसिंग फ्रॉम 1st अप्रैल 2017 टू 31st मार्च 2018। मतलब हमारा असेसमेंट अगर हम मानते हैं 2017-18 ईयर को हम अपना असेसमेंट ईयर मान के चलते हैं। इसकी स्टार्टिंग 1 अप्रैल 2017 से लेकर 31 मार्च 2018 तक होगी। ये वो ईयर होगा जिसके अंदर हम अपना टैक्स कैलकुलेट करेंगे कि हमने कितनी इनकम अर्न की और हमें कितना टैक्स जमा करना है। दोस्तों अब इसके बाद बात करते हैं हम अपने थर्ड कंसेप्ट की, प्रीवियस ईयर। क्या होता है प्रीवियस ईयर? प्रीवियस ईयर मीन्स द फाइनेंशियल ईयर इमीडिएटली प्रीसीडिंग द असेसमेंट ईयर इन विच द इनकम अर्न। ये दोस्तों प्रीवियस ईयर होता है वो ईयर जिस ईयर में हमने अपनी इनकम अर्न करी होती है। मतलब हमने जो भी पैसा कमाया है, जिस भी साल हमने काम करके पैसा कमाया, उस ईयर को हम प्रीवियस ईयर कहते हैं। आइए इसे एक एग्जांपल के द्वारा समझते हैं। एग्जांपल कहता है इफ़ द असेसमेंट ईयर इज़ 2017 एंड 18। अगर हमारा असेसमेंट है 2017-18 है, देन द प्रीसीडिंग ईयर इज 2016 एंड 17 मीन्स द फाइनेंशियल ईयर कमेंस फ्रॉम 1st अप्रैल 2016 टू 31st मार्च 2017। दोस्तों जैसा कि हमने थोड़ी देर पहले बताया था कि हम असेसमेंट ईयर मान के चल रहे हैं 2017-18, मतलब 1 अप्रैल 2017 से 31 मार्च 2018। तो इससे इमीडिएटली प्रीसीडिंग मतलब इससे बिल्कुल पिछला ईयर 2016-17 होगा, जो कि स्टार्ट होगा 1 अप्रैल 2016 से लेकर 31 मार्च 2017 तक। मतलब ये है दोस्तों कि हमने 1 अप्रैल 2016 से लेकर 31 मार्च 2017 तक जो भी इनकम अर्न करी है उसका टैक्स हम कैलकुलेट करेंगे 1 अप्रैल 2017 से लेकर 31 मार्च 2018 के बीच में। दोस्तों अभी हमने बात की असेसमेंट ईयर और प्रीवियस ईयर। असेसमेंट ईयर वो ईयर था जिसके अंदर हम टैक्स कैलकुलेट करके पे करते हैं, और प्रीवियस ईयर वो ईयर था जिसमें हमने इनकम अर्न की होती है। पर दोस्तों इन दोनों ईयर्स को लेकर कुछ एक्सेप्शंस भी हमारे मौजूद हैं। जैसे कि हम बात करते हैं कुछ एक्सेप्शंस की, जैसे कि केसेस वेयर इनकम ऑफ प्रीवियस ईयर इज असेस्ड इन द सेम ईयर। मीन्स कुछ ऐसे केसेस हैं जिसमें कि हम असेसमेंट ईयर में टैक्स कैलकुलेट ना करके प्रीवियस ईयर में ही अपना टैक्स पे करते हैं। चलो बात करते हैं दोस्तों इन सभी केसेस की, कौन कौन से केसेस हैं। नंबर 1, शिपिंग बिजनेस ऑफ द नॉन रेसिडेंट्स। शिपिंग बिजनेस ऑफ नॉन रेसिडेंट्स मीन्स शिपिंग बिजनेस जैसे कि आप सभी जानते हैं जो जहाज हमारे समुद्रों में चलते हैं। ऐसा बिजनेस दोस्तों जो कि किसी नॉन रेसिडेंट मतलब होता है वो पर्सन जो इंडिया का नहीं है या फिर जिसका टैक्स इंडिया में जमा नहीं होता है। इसके बारे में दोस्तों हम बात अपने आने वाली वीडियो में करेंगे। शिपिंग बिजनेस आप जैसे कि समझ ही गए हैं कि जो समुद्री जहाज चलते हैं। अगर किसी पर्सन का ऐसा बिजनेस है कि जहाज एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जा रहा है, तो दोस्तों आप सभी जानते हैं कि हमारी पृथ्वी पर अर्थ पर एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जाने पर टाइम का डिफरेंस हो जाता है। तो ऐसा कोई भी अगर बिजनेस है तो उन लोगों को जो भी इनकम वो अर्न करते हैं वो सेम ईयर में अपना टैक्स पे करते हैं, क्योंकि हो सकता है कि वो किसी एक कंट्री में जाके इनकम अर्न करे और दूसरी कंट्री में जाकर टैक्स भी पे कर सकते हैं। तो इस चीज़ से बचने के लिए गवर्नमेंट ने कुछ एक्सेप्शन के बीच में इसे भी डाला गया है कि शिपिंग बिजनेस जिन भी लोगों का है उनको उसी ईयर में उसी कंट्री में अपना टैक्स जमा करना होता है। इसके बाद दोस्तों बात करें नंबर 2,
असेसमेंट ऑफ पर्सन्स लिविंग इंडिया। अगर कोई ऐसा पर्सन है जो कि इस साल या किसी भी ईयर के मिड में या एंड तक इंडिया को छोड़कर बाहर सेटल होने जा रहा है, तो उस टाइम तक उस पर्सन ने इंडिया में जो भी इनकम अर्न की है उस पर्सन को उसी साल टैक्स भर के इंडिया छोड़ना होता है। या फिर इंडिया की नहीं हम बात करते हैं, हम किसी भी कंट्री की बात करते हैं। कोई भी पर्सन किसी भी कंट्री में रहता है और वो उस कंट्री को छोड़ के जाना चाहता है, तो हम उससे उस टाइम तक का टैक्स वहीं उसी कंट्री में पे करवा लेते हैं, सेम ईयर में ही। दोस्तों इसका बात करते हैं नंबर थर्ड है असेसमेंट ऑफ पर्सन्स लाइकली टू ट्रांसफ़र प्रॉपर्टी। ऐसे पर्सन जो कि अपनी प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। दोस्तों अगर कभी भी आप कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करने वाले हैं तो आपको उस प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र करते टाइम ही उसका प्रॉपर्टी टैक्स पे करना होगा। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों नंबर फोर्थ हमारा क्या था दोस्तों, असेसमेंट ऑफ एओपी बीओपी और एनी आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन फॉर्म्ड फॉर अ पर्टिकुलर इवेंट और पर्पस। ऐसा कोई एओपी या बीओपी, एओपी आप सभी जानते हैं एसोसिएशन ऑफ पर्सन्स। दोस्तों जो भी कोई एओपी अगर किसी पर्टिकुलर इवेंट या किसी पर्टिकुलर पर्पस के लिए ओपन की गई है, इसका मतलब यह है कि जैसे किसी पर्सन के समूह ने मिलकर किसी एक स्पेशल काम को अंजाम देने के लिए अपना बिजनेस स्टार्ट किया और जैसे ही वो काम खत्म हो जाता है तो हमें उसी ईयर में उस टैक्स को कैलकुलेट करके पे करना होता है। क्योंकि दोस्तों उस पर्टिकुलर इवेंट के ख़त्म होने के बाद वो एओपी का कोई मतलब नहीं रह जाता, वो एओपी एक तरह से ख़त्म हो जाती है। तो इसलिए उनका टैक्स जो होता है वो एक साल बाद पे नहीं होता असेसमेंट ईयर में, वो सेम प्रीवियस ईयर के अंदर ही उनको पे करना होता है। इसका दोस्तों हम लास्ट बात करते हैं डिसकंटिन्यूड बिजनेस। डिसकंटिन्यूड बिजनेस का मतलब होता है ऐसा बिजनेस जो कि अब बंद होने वाला है। दोस्तों जब भी कोई बिजनेस बंद होता है तो ज़रूरी नहीं कि वो कभी एक पर्टिकुलर डेट को 31 मार्च को या ईयर एंड पर ही बंद हो, वो साल के किसी भी दिन बंद हो सकता है। तो जब बिजनेस बंद होने वाला होता है तो हम उसका टैक्स उस दिन ही कैलकुलेट कर पे करवाते हैं और उस बिजनेस को भी वो टैक्स उसी सेम ईयर के अंदर ही पे करना होता है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। दोस्तों अगर आपको हमारे सेशन में कहीं भी कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं या हमें मेल पर भी बता सकते हैं। कोशिश करेंगे हम आपके हर डाउट को क्लियर करने की। दोस्तों आपको अगर आज का हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर अभी तक किसी ने भी सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें ताकि आगे की अपडेट वो देखते रहें और आगे की अपडेट जानने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।